यह एक छोटी सी बिल्ली मीना की कहानी है। वो गांव की एक बूढ़ी दादी के साथ रहती थी। मीना बहुत शरारती थी, पर दिल से बहुत प्यारी। हर सुबह वो दादी के साथ खेत तक जाती, रास्ते में तितलियों के पीछे दौड़ती और पेड़ों पर चढ़ जाती। एक दिन दादी रास्ते में गिर गई। मीना जोर जोर से म्याऊं करने लगी, जिससे पास के लोग इकट्ठा हुए और उन्होंने दादी को उठाया। दादी बच गईं। उस दिन से सबने समझा कि छोटी बिल्ली भी बड़ी बहादुर हो सकती है। मीना गांव की हीरो बन गई।